ପଛଘୁଞ୍ଚା ନାହିଁ ବୀରର ଜାତକେ ନମରେ ସେ କେବେ ପରାଣ ଆତଙ୍କେ। ମୁଁ କୌଣସି ବଡ଼ ଘରର ବିଧାୟକ ମନ୍ତ୍ରୀ ଘରର ପୁଅ ନୁହଁ, ମୁଁ ପଣ କରି ଆସିଛି, ମୁଁ ଶପଥ ଖାଇକି ମା ମାଟିର ଶପଥ ଖାଇ କହୁଛି, ମୁଁ କଦାପି କାହା ସହିତ ବିକ୍ରି ହେବି ନାହିଁ। ଯେଉଁଦିନ ମୋ ଶରୀର ଏଇ ମାଟିରେ ଲୀନ ହୋଇଯିବ ସେଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଓଡ଼ିଶା ପ୍ରଗତିର କାହା ସହିତ ବିକ୍ରି ହେବ ନାହିଁ। ମଧୁବାବୁଙ୍କର ଗୋଟେ କଥା ମନେ ପଡ଼ିଲା ଯେ ଜାତିର ଉନ୍ନତି ସେ କାହୁଁ କରିବ, ସ୍ୱାର୍ଥେ ଯାର ବ୍ୟସ୍ତ ମନ, ଶାଗୁଣା ବିଲୁଆ ଚିକିତ୍ସକ ହେଲେ ଶବ କି ପାଇବ ପ୍ରାଣ। ତ ଏ ଦୁଇ ଜଣ ତ ଶାଗୁଣା ବିଲୁଆ ହେଇକି ଓଡ଼ିଶାର ଜନସାଧାରଣଙ୍କୁ ଲୁଟି ଖାଇସାରିଲେଣି, ତ ସେଟା ଓଡ଼ିଶାର ଜନସାଧାରଣ ବୁଝିବା କଥା। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଏବେ ଓଡ଼ିଶାରେ ମେଣ୍ଟକୁ ନେଇ ବେଶ ଚର୍ଚ୍ଚା ଚାଲିଛି। ଏହାରି ମଧ୍ୟରେ ଓଡ଼ିଶାରେ ଆଉ ଏକ ଆଞ୍ଚଳିକ ଦଳର ଆବଶ୍ୟକତା ରହିଛି ବୋଲି ରାଜନୈତିକ ସମୀକ୍ଷକମାନେ କହୁଛନ୍ତି। ଏହାରି ମଧ୍ୟରେ ଏକ ନୂଆ ଦଳ ଗଢ଼ି ଉଠିଛି ଯାହାର ନାଁ ରହିଛି ଓପିଡ଼ି। ସେମାନେ ପଣ କରିଛନ୍ତି ଲୋକଙ୍କ ସୁଖ ଦୁଃଖର ସାଥୀ ହୋଇ ଚାଲିବା ପାଇଁ। ତେବେ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଓପିଡ଼ିର ରଣନୀତି କ'ଣ ରହିଛି 2024 ଇଲେକ୍ସନକୁ ନେଇ ସେନି ଅଧିକ କଥା ହେବା। ମୋ ସହିତ ଅଛନ୍ତି ଓପିଡ଼ିର ସଭାପତି ଜନ୍ମଜୟ ଦାସ। ଚାଲନ୍ତୁ ସିଧାସଳଖ ତାଙ୍କ ସହିତ ହିଁ କଥା ହେବା। ପ୍ରଥମେ ଆପଣଙ୍କୁ ପିପିଲ ଓଡ଼ିଆକୁ ସାର୍ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ସେ ଓଡ଼ିଶାରେ ଆଉ ଏକ ଆଞ୍ଚଳିକ ଦଳର ଆବଶ୍ୟକତା କ'ଣ ରହିଛି? ଦେଖନ୍ତୁ, ଏମାନଙ୍କର ଦୁଇ ଦଳ ଅଛନ୍ତି ଓଡ଼ିଶାରେ, ବିଜେଡ଼ି ଶାସନ ଆଉ ବିଜେପି କେନ୍ଦ୍ରରେ ଶାସନ କରୁଛି। ଯେ କିଛି ଦିନ ପୂର୍ବେ ଅଶ୍ୱିନୀ ବୈଷ୍ଣବ, ଯିଏକି ମାନନୀୟ ରେଲୱେ ମନ୍ତ୍ରୀ ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ବିଜେଡ଼ି ରାଜ୍ୟସଭାକୁ ପଠାଇଲା। ସେଇଠୁ ଓଡ଼ିଶାବାସୀଙ୍କର ମନରେ ଗୋଟେ ଶଙ୍କା ସୃଷ୍ଟି ହେଲା ଯେ ଦୁଇ ଦଳ ଭିତରେ ଗୋଟେ ଭିତରିଆ ମେଣ୍ଟ ରହିଛି, ଯଦ୍ୱାରା କି ଓଡ଼ିଶାରେ ମଧ୍ୟ ଏ ଝଡ଼ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଥିଲା। ଆଉ ତା'ର ଆଜି ଖୁଲମଖୁଲା ଓଡ଼ିଶା ଜନସାଧାରଣଙ୍କୁ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ କରି ଗୋଟେ ତାଙ୍କ ଦୁଇ ଦଳ ଭିତରେ ଗୋଟେ ମେଣ୍ଟର ଏବେ ଜୋର ଚର୍ଚ୍ଚା ଧରିଛି ଓଡ଼ିଶାରେ, ସେଇଟା ଆପଣମାନେ ବି ଜାଣୁଛନ୍ତି। ଦେଖନ୍ତୁ, ଆଜି ଯେଉଁ ମେଣ୍ଟ ସାରା ରାଜ୍ୟରେ ଗୋଟେ ଝଡ଼ ସୃଷ୍ଟି କରିଛି, ଏଇଟା ଓଡ଼ିଶା ରାଜ୍ୟବାସୀଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଦୁଃଖଦ ଘଟଣା। ଆଉ ଯେଉଁଟାକି ଗୋଟେ ରାଜନୈତିକ ଦଳ ତା'ର ବିରୋଧୀ ସହିତ ମେଣ୍ଟ କରିବା, ଏଇଟା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ଗୋଟେ ହାସ୍ୟାସ୍ପଦ ଘଟଣା, ଯେଉଁଟାକି ଓଡ଼ିଶାବାସୀ, ଓଡ଼ିଶାର ଜନସାଧାରଣ, ଓଡ଼ିଶାର ସମସ୍ତ ନେତାଗଣ ତାକୁ ମାନେ କେହି ହସିକି କି ଖୁସିରେ ବରଦାସ୍ତ କରିପାରୁନାହାନ୍ତି। ତା'ର ଜବାବ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଓଡ଼ିଶା ପ୍ରଗତ ଦଳ ନିହାତି ଭାବରେ ଭଲ ଜବାବ ଦେବ, ଏମାନଙ୍କୁ ସମୟ ଆସିବ, ଏମାନେ ଜାଣିବେ। ଯଦି ଆମେ ଓପିଡ଼ି ଉପରେ କଥା ହେବା, ଓଡ଼ିଶା ପ୍ରଗତି ଦଳ, ଏ ଦଳ କେତେ ବର୍ଷର ଲକ୍ଷ୍ୟ କ'ଣ ରହିଛି ଦଳର? ଦେଖନ୍ତୁ, ଏ ବର୍ଷ ନିହାତି ଆମେ 2018 ଆମେ ଏହାକୁ ଗଠନ କରିଥିଲୁ, ଆଉ 2019 ମଧ୍ୟ ଆମେ କିଛି କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ ଦେଇଥିଲୁ, ସେ ସମୟରେ ଦଳ ନୂଆ ଥିଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମକୁ 5 ଭିତରେ ଅନେକ ସଂଗଠନ ଆମେ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲୁ, କିଛି ସଂଗଠନ ଭାଙ୍ଗି ଯାଇଛି, ତଥାପି ଆମେ ହାର ମାନିନୁ। ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଓଡ଼ିଶାରେ ଏହାକୁ ଭଲ ଭାବରେ ଉପସ୍ଥାପନ କରିବା ପାଇଁ ଆମେ ସତ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛୁ। ଲୋକ ମଧ୍ୟ ଗ୍ରହଣ କରୁଛନ୍ତି, ଆଉ ଲୋକ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଓଡ଼ିଶାରେ ଗୋଟେ ଆଞ୍ଚଳିକ ଦଳର ଆବଶ୍ୟକତା ରହିଛି, ଏଇ କଥା ଆମେ ଶୁଣିବାକୁ ପାଉଛୁ। 2024 ପାଇଁ ରଣନୀତି କ'ଣ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରୁଛି ଓପିଡ଼ି? ଦେଖନ୍ତୁ, 2024 ନିର୍ବାଚନକୁ ଦେଖାଗଲେ ଯେ ବିଜେପି ବିଜେଡ଼ି ଖାଲି ତାଙ୍କର ଇସ୍ତାହାର, ନୂଆ ନୂଆ ଯେଉଁ ରଣନୀତି କରୁଛନ୍ତି, ସେଇ ରଣନୀତି ଓଡ଼ିଶାବାସୀଙ୍କ ଦୁଃଖଦ ଘଟଣା। ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଏଇ ଦୁଇ ଦଳକୁ ଓଡ଼ିଶାବାସୀ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଗୋଟେ ଭଲ ଜବାବ ଦେବେ ବୋଲି ଆମେ ଆଶା ବିଶ୍ୱାସ ରଖୁଛୁ। ସାର୍, କ'ଣ ଆପଣ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରୁ ହିଁ ଆପଣଙ୍କ ମାଇଣ୍ଡରେ ଥିଲା ଯଦି ମୁଁ ରାଜନୀତିରେ ପଶିବି ତାହେଲେ ମୁଁ ଏକ ନିଜସ୍ୱ ଦଳ ଇଏରେ କରିବି ନା କି କୌଣସି ଦଳରେ ସାମିଲ ହେବି, ଏମିତି ଇଚ୍ଛା ଶକ୍ତି ଥିଲା ଆପଣଙ୍କର? ଦେଖନ୍ତୁ, ଯଦି ଏ ବିଷୟରେ କଥା ଆପଣମାନେ ପଚାରିବେ, ରାଜନୀତି କରିବାର ମୋର ଗୋଟେ ଛୋଟ ସମୟରେ ଗୋଟେ ଇଚ୍ଛା ଥିଲା। ମୁଁ ଦଳ କରିବାକୁ ଚାହୁଁନଥିଲି, ମୁଁ ଅନ୍ୟ ଦଳକୁ ଯିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଥିଲି। ଯେଉଁ ସମୟରେ ଦେଖିଲି ଯେ ଦଳ, ରାଜନୀତି ଦଳଗୁଡ଼ାକ ତାଙ୍କ ମନମୁଖୀ ଶାସନ କରନ୍ତି, ଯାହାକୁ ଚାହିଁବେ ଟିକେଟ୍ ଦେବେ, ଯାହାକୁ ଚାହିଁବେ ଫୋପାଡ଼ି ଦେବେ। ତ ମୁଁ ଗୋଟେ ସ୍ୱାଭିମାନୀ ଓଡ଼ିଆ ପୁଅ, ଗରିବ ଘରର ଚାଷୀ ଘରର ପୁଅ, ମୁଁ ଚିନ୍ତା କଲି ଯେ ମୁଁ ଯଦି କୌଣସି ଦଳକୁ ଯିବି ମୁଁ ଏକୁଟିଆ ବିଧାୟକ ହୋଇପାରିବି, ଲେକିନ୍ ଯଦି ମୁଁ ଦଳ ଆମେ ଗୋଟେ ଦଳ କରିଦେବୁ ହେଲେ ଏହି ଦଳ ମାଧ୍ୟମରେ 147 ବିଧାୟକ ପ୍ରାର୍ଥୀ କିମ୍ବା 21 ଲୋକସଭା ପ୍ରାର୍ଥୀ ଆମେ ଦେଇକିନା ଆମ ଦଳ ମଧ୍ୟରୁ କିଛି ନିର୍ବାଚନ ଜିତିକି ଆସିବେ, ଏହା ଆଶା ବିଶ୍ୱାସ ନେଇକି ଆମେ ଦଳଟା କରିଛୁ। କଳବଳ କୌଶଳରେ ପରମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ଓପିଡ଼ି ଚେଞ୍ଜ ହୋଇଯିବନି ତ? କଦାପି ନୁହଁ, ପଛଘୁଞ୍ଚା ନାହିଁ ବୀରର ଜାତକେ ନମରେ ସେ କେବେ ପରାଣ ଆତଙ୍କେ।
मुसी बड़ घर विधायक मंत्री घर पु नुह मु पण कर शपथ खाई माँ मटर शपथ खाई कौच मुदापि का सहित बिक्री हेबी ना जो दिन मो शरीर मटी लीन होदिन पर्यटन ओडिशा प्रगति का सहित बिक्री हम ना समय हुए आंचलिक दल मैंने नोमेसन भरती राजनीतिक दल कथा अन्य विरोधी दल कथा कौन से चापर से बसि जाते पर मुहूर्त एमती किसी देख कहली पूरा शपथ नहीं कौच माँ मटी ओडिशा मटर शपथ खाई कौच आम दल कौन लोक जदि किणा बिका हो जाए से मोर मन दुख लेकिन दलर सभापति दल कौन क्या दल सहित मोर्च करना यहाँ मुझे आज आपन को स्पष्ट करदे कथा ओपीडी कथा ओपीडी वर्तमान सुधा केते मेंबर हेले एवं को जगार आगामी दिन मानक कैंडिडेट देख देखु आम ओडिशा 147 विधानसभा वर्तमान 60 जन विधान 60 विधानसभा आम कैंडिडेट फाइनाल कर सारी बहुत कम दिन भितर आम घोषणा करूँ आगामी मार्च 20 2024 यो आम दलर प्रतिष्ठा दिवस से आम घोषणा करदेव आमर 60 जन कैंडिडेट फास्ट स्टेज रे आमे घोषणा करदेव 60टा विधानसभा निर्वाचन कौ मैंने लड़े ना आम आपण गणमाध्यम को जनदेबू देखु एक कथा गणतंत्र नियम अनुजाई लोक जहाँ को चाहिए सीए शासन सत्ता को बसई पारे गणतंत्र शासन अनुजाई लोकंर शासन लोकमत को लेकिना गणतंत्र जदि लोकमत आम पाइबु आगामी दिन ओडिशा प्रगति पाए हेले निहाती भाव में ओडिशा प्रगति किसी विधायक किसी मेम्बर्स ऑफ पार्लियामेंट एमपी जीतिक आसवे एथेर किसी दिमत ना आपंकर लड़ई क्या सहित बीजेडी ना बीजेपी ना कांग्रेस आमर तो लड़ई तीन जन अच्छी देखु गोटे मधुबर गोटे कथा मन पड़ा जे जातिर उन्नति से काहू करिवो स्वार्थे जार व्यस्त मन सागुणा बिलुआ चिकित्सक हेले सबकी पाइबो प्राण तो ये दी जन तो सागुणा बिलुआ है कि ओडिशार जनसाधारण को लुटी खाई सारे तो सेटा ओडिशार जनसाधारण बुझिबा कथा आ जदि एई तांको मेंट कथा उठला उतर जदि ओडिशार जनसाधारण बुझि न पारिबे हेले माने आउ एमाने केबे बुझि पारिबेनी आउ कोन करे ओडिशार स्वाभिमान ओडिया माटीर स्वाभिमान ओडिया वीरत्वर कहानी ओडिया माटीर जो कहानी गुड़ाक रही जो महापुरुष गुड़ा जन्म नहीं जो रही बाणी गुड़ाक से गुड़ाक मन पड़ा कथा से हिसाब से आमर ओडिशार जनसाधारण काम करने कथा एतिकी मु समस्त को अनुरोध करी सरकार तो योजना पर योजना करू योजनाटा विस्मित लगी देखु ओडिशा प्रगति कौ योजना को भल पाए ओडिशा प्रगति जदि आसब हेले आमको लोक मान टाकिया चाउल देवा दरकार ना कौन सी जिनस फ्री में देवा दरकार ना आम तक रोजगार देदे जड़े जदि 20 000 40 000 50 000 दरमा पाइला से कौन किसी फ्री आशा कर कि आम सबुदिन रोजगार देवा चाहूँ आम कौन सी जिनस फ्री देवा चाहून यह मुझे सामने रखिदे देखु ओडिशा प्रगति आम डेवलपमेंट चाहूँ ओडिशार आमे साइंटिफिक वे डेवलपमेंट चाहूँ जोटा कि आज आज देखुना विदेश रे जापान कोबला टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी चली अमेरिका टेक्नोलॉजी देखु भारत टेक्नोलॉजी आपण मैंने विज्ञ अच्छा आपण मैंने अनेक गुड़ा कथा जानूं सच्चाई कथा लोकों सामना को आने पर आपण मैंने चेष्टा करूँ जो टेक्नोलॉजी आज विदेश द्रुतगति में चली से ही टेक्नोलॉजी को देखिले भारत आज बहुत पछरे ओडिशा कथा छाड़ दिंतु तो आम चाहूँ ओडिशा को आज जो टेक्नोलॉजी जरूरत अच्छी यही टेक्नोलॉजी माध्यम जब आम आगे नहीं पारिबा ओडिशा भारत आम बहुत बड़ बहुत भल विकसित हो पार स्कोप अच्छी सब जिनस अच्छी हेले जो मान हाथ में शासन हाथ शासन गादी अच्छी से मैंने चाहूना जे ओडिशार डेवलपमेंट हो कि भारत डेवलपमेंट हो जो जो साइंटिफिक वे जो वे अनेक गुड़ा कथा रही जाने आगे नहीं पार ना तथा आज देखते भारत में ऋण भार आम समस्त उबड़ू हेलु ओडिशार मध्य ऋण भार बहुत एत खणी खादान ओडिशा रे परिपूर्ण थाई सुधा ओडिशा रा जनसाधारण गरीब आउ आम समस्ते ऋणग्रस्त
जो सरकार ऋण आज कर नवीन बाबू तो आज अच्छा मुख्यमंत्री काली मुख्यमंत्री नथिबे हेले जो ओडिशार ऋण भार ए जनसाधारण रहा से ऋण भार ए जनसाधारण ही सुझे से कथा लोक बुझी पार ना आ लोक बुझेवा आम प्रचेषा करुचु गाँ गाँ ब्लक जिला जाऊ कथाटे आम रखुचु जे भाई ऋण तो होउछि देशरे ओडिशारे हेले ए ऋण भार आपण अच्छी आपण मानक सुझेवा पड़ो जदि मेंटो हेला मेंटो पर असंतुष्ट नेता जो माने जदि ओपीडी रे चाहिबे जॉइन करे को आपण शामिल करे निहाति भावरे सुनंतु मोर कहवा माने दल तो समस्त जड़े जदि ओपीडी दल को आसवाक चाहे हेले आम दल जो गाइडलाइन अच्छी से गाइडलाइन जदि से मानिबे आम दल जो आदर्श नीति आदर्श अनुप्राणित मधुबाबू को नीति आदर्श अनुप्राणित से जी से एकमत हेले तो आम निहाति भाव नबू गोटे बड़ कथा रही है सर समस्त मन या था जे से माने आसीबे कि नाही सेटा गोटे सब बड़ क्वेश्चन था देखु जदि न आसिले भी भल कथा आमको दरकार ना जदि आसबे तथा आम वेलकम करूँ जदि न आसिले आम ओडिशा प्रगत दल तरफ नुआ चेहरा नुआ माँ भौनी मानकु नुआ नूतन युवपीढ़ी मानकु आम सुजोग देवा चाहूँ जोटा कि ये नुआ नुआ पीढ़ी शिक्षित व्यक्ति शिक्षित पुआ झी गुड़ाक जदि आसिले से माने निहाती भाव ओडिशार गोटे नुआ इतिहास सृष्टि करें बोले आम आशा विश्वास करुचु जोटा कि आज जे गोटे विधायक पुओ विधायक हाँपी चिंता करुच्ची गोटे मंत्री पुओ मंत्री हाँ चिंता करुच्ची लेकिन आम चाहूँ गोटे चाषी घर पुओ गोटे गरीब घर झी गोटे अति निहाती जो मैंने मध्यम श्रेणी अच्छा से मैंने राजनीति आसतु आसिले ओडिशार गोटे विप्लव परिवर्तन आसीपर बोली ओडिशा प्रगत आशा विश्वास कै वर्तमान ओपीडी कर्मी को केमिति निजस्व जोड़ू आमे सतकथा कहचु लोकों पाख को जाऊ जोटा आम कौ भाई आपे जहाँ कहचु ताको आप तर्जमा करूँ जदि आम ठीक कथा कहचु हेले आपम सहित जोड़ू जदि भूल कथा कहचु हेले आप पाखक आसतु ना सीधा स्ट्रेट कट कथा आम समस्त यही कथा कहीकि बुझाऊ परिशेष जनसाधारण को कौन कहे ओपीडी दल को ओडिशार समस्त जनसाधारण को आज पीपीएल न्यूज तरफ मु अनुरोध करूची जे समस्ते कोटा ठीक कोटा भूल विचार करूँ जदि आपण माने बीजेडी को आज 23 वर्ष शासन देले बीजेपी सरकार को 10 वर्ष देदेले मु अनुरोध करूची ओडिशार सर्वसाधारण माँ भौणी गुरुजन तथा समस्त बुद्धिजीवी भाई मानू अनुरोध करूची जे आपण गोटे थर ओडिशा प्रगत दल को शासन सत्ता को आणतु यहाँ ही मोर अनुरोध रहिबो समस्त ओडिशावासी बहुत बहुत धन्यवाद सर आप आलोचना सामिल हेले और बहुत जिनस कहले जपर आपण पण कर लोकंर सुख दुखर साथी एवं ओडिशार लोक मान जहाँ दरकार से गुड़िकाखे पहुँचे तेज अनेक दिन में दर्शक बंधु आम देखीचु विगत वर्ष मध्य आंचलिक दल ओडिशा को शासन कर तेज ओपीडी भाग्य और भविष्य कौन है ता तो 2024 इलेक्शन पर ही जमापड़ रोच नमस्कार।